गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मैं रिव्यू करने वाली हूँ और जो मेरी पुरानी चैनल थी उसमें अब वीडियो मैं पोस्ट नहीं करूँगी, तो अभी मैं इस चैनल पे वीडियो पोस्ट करूँगी। और जो भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि और भी कार से रिलेटेड वीडियो आपको जल्दी से जल्दी मिलते रहें। तो चलो, आज मैं रिव्यू करने वाली हूँ और मैं रिव्यू करने जा रही हूँ। और आप सभी को हैप्पी सावन। और सावन का फर्स्ट सोमवार है, तो मैं पहनी हूँ ग्रीन साड़ी और ये बहुत ही ब्यूटीफुल साड़ी है। तो गाइस चलो चलते हैं। और ये है मेरे पास की, और आज मैं रिव्यू करने वाली हूँ। आज बहुत ही खुश हूँ क्योंकि मैं साड़ी पहनी हूँ और जल्दी साड़ी नहीं पहनती हूँ, वो तो आप लोग को मालूम ही होगा कि साड़ी बहुत कम पहनती हूँ मैं। और आज मैंने प्रॉपर लुक दिया है ट्रेडिशनल का, और मैं अभी आज आलता भी लगाई हूँ। सो चलो मैं आज रिव्यू करके दिखाऊंगी। ये है एक्सलेटर, ये है ब्रेक और ये है क्लच। इसको ABC भी कहते हैं। तो अभी मैं रेविंग कर रही हूँ, तो रेविंग करने के लिए आपको बस एक्सीलेटर प्रेस करना है। तो पहले मैं स्टार्ट कर लेती हूँ कार को। तो पहले इंजन स्टार्ट कर लेना है। तो इंजन स्टार्ट करने से पहले आपको ध्यान देना है कि ये जो गियर है ये न्यूट्रल होना चाहिए, और ये हैंड ब्रेक है जो उठा हुआ होना चाहिए, ताकि गाड़ी मूव ना हो जब आप एक्सीलेटर प्रेस करो। तो अब गाड़ी मैं ऑन कर लेती हूँ। इंजन मेरा ऑन हो गया है और आपको अभी कुछ भी नहीं करना है, बस आपको एक्सीलेटर प्रेस करना है राइट लेग से। तो ये मेरा राइट लेग है और लेफ़्ट लेग को कुछ भी नहीं करना है, बस लेफ़्ट लेग को रखना है। और ये है एक्सीलेटर। तो गाइज़, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि मैं और भी अच्छी अच्छी वीडियो आपके लिए लेके आ सकूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, सी यू, टेक केयर।